कितना मस्त मौसम है ना। हाँ, चाय पकौड़े बनाओ ना। मैं तो नहीं बना पाती, लेकिन एक आइडिया है। लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में अल्लाह जरूर लिखिए। हाँ सुप्रीत। पापा मैंने सुना है शादी से पहले आप हलवाई थे। अरे बहुत बड़ा हलवाई था मैं। तो पापा चाय पकौड़े हो जाए। ठीक है अभी आया। आधा किलो बेसन 1 लीटर दूध। क्या स्टाइल है पापा। पापा एकदम स्पाइसी बनाना। अरे टेंशन मत ले, फुल स्पाइसी बनाऊंगा। मजा आ गया।